हेलो फ्रेंड्स, ये है अपना अदरक और शहद। अदरक और शहद, अभी खांसी बहुत हो रही है तो ये अदरक इस तरह से छील के मतलब ये क्रश करके और इसका रस निकाल दिया। ठीक है, रस निकालने के बाद ये ऐसा हो गया। इसमें फिर हनी मिक्स किया। ये सबसे बेस्ट है अगर आपको खांसी आ रही है तो बस ये डाइनिंग टेबल पे ऐसे ढक्कन लगा के रख दीजिए। जितनी बार लेना हो आपको उतनी बार इतना सा इसको मिक्स कर लो, क्योंकि जब भी लेने का टाइम आए तो आप एक बार मिक्स कर लो इसको। इतना सा अपने टंग को पूरा ओपन करके अंदर तक डाल दो। उसके बाद ना पानी पीना है ना कुछ खाना है। तो आधे घंटे तक मतलब ऐसा रखना है। ये बहुत बहुत फ़ायदेमंद है।